जैसे हमें अपना शरीर प्यारा है, ऐसे हर पशु पक्षी को, देखो चींटी को भी आप ऐसे वो भागने की चेष्टा करेगी। तो किसी भी पशु का मांस खाना, पशु की हत्या में सहयोग देना है ना, क्योंकि अगर हम उसका भक्षण करते हैं तो हम भले हत्या नहीं करते, पर हत्या में भागीदारी है हमारी, तो इसलिए फिर उसकी दुर्गति होती है, मतलब अशुभ गतियाँ प्राप्त होती हैं। तो अभी चांस है, आपने छोड़ दिया, तो चाहे जितना कोई गलती किए हो भगवान की शरण में आ जाए, तो भगवान कहते हैं मैं उसे क्षमा कर देता हूँ, निष्पाप कर देता हूँ।